ओ वाओ टॉयज, वाओ खिलौने, वॉक्स, वाओ, ओ वाओ खिलौने, ब्यूटीफुल खिलौने गाइस। पब्लिक ट्रक, पब्लिक ट्रक। ओ दोस्तों मुझे मिला है यहाँ पर गन, वाह लुक काफ़ी अच्छा है गन का, ठीक है। और ये मुझे मिला है क्लासिकल कार, ओ ब्लैक रेड क्लासिकल कार। और ओ नाइस, ये मिला है मुझको बियर, जो कि इस तरीके से देख सकते हैं कलबाजी भी खाता है। ओ बहुत ही बढ़िया बियर। और यहाँ पर मुझे मिला है स्कूटर, बेन 10 स्कूटर। और यहाँ पर डैम्प ट्रक और मिनी साइज कार जो कि मेटल बॉडीज में है। और दोस्तों मुझे मिली है ब्लू कार जो कि काफ़ी अच्छा लुक है। और यहाँ पर ब्लू ब्लैक कॉम्बिनेशन में ये बस मिली है मुझको, जो कि काफ़ी अच्छी है बस, इसको रखते हैं इधर। और मुझे मिला है स्पाइडरमैन, स्पाइडरमैन इधर रखते हैं। और मुझे मिली है ये 66 कार। और दोस्तों मिला है, देख सकते हैं यहाँ पर, देख सकते हैं जो मुझे मिला है, ये देख सकते हैं एरोप्लेन है जो कि रोबोट में भी चेंज हो जाता है। इस तरीके से यहाँ पर चेंज करके देख सकते हैं रोबोट में भी चेंज हो जाता है, जो कि एरोप्लेन काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर मुझे मिला है, देख सकते हैं जेसीबी, और जेसीबी मिनी साइज ट्रक। और यहाँ पर देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छा लुक है, रेड ब्लैक। और मुझे मिली किरण, वाह किरण, जिसका लुक काफ़ी अच्छा है किरण का। और मुझे मिला है रेड, रेड माने चूहा, ये चूहा मिला है। और मुझे मिला है हल्क, देख सकते हैं हल्क, जो कि काफ़ी बड़े साइज़ में है हल्क। और ये पूरा फोल्डिंग हो जाता है, ठीक है, इसको रखते हैं साइड। और रोड रोलर मिला है मुझे, रोड रोलर। और डैम्प ट्रक मिला है पीले कलर में। और मुझे ये ट्रक मिला है कोई कंस्ट्रक्शन काम है फ़नी। और ये डैम्प ट्रक मिनी साइज डैम्प ट्रक मेडल बॉडीज़ में ये भी मिला है। यहाँ पर मुझे काफ़ी खिलौने दोस्तों मिल चुके हैं। और मुझे मिला है एरोप्लेन जो कि सस्ता है काफ़ी, इसको रखते हैं साइड में। और ये स्कूटर मिला है जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी में है, इस तरीके से ये चलता है दोस्तों, देख सकते हैं। और जो कि काफ़ी गजब के लुक में है। और मुझे मिला है यहाँ पर, देख सकते हैं एलो का, जो कि मेटल बॉडीज में है, इसको रखते हैं साइड में। ये मुझे मिला है कंस्ट्रक्शन ट्रक, देख सकते हैं जिसका लुक इज़ ब्यूटीफुल लुक है। और यहाँ पर देख सकते हैं, और ये मुझे मिला है ट्रक जो कि काफ़ी अच्छे लुक में है दोस्तों, देख सकते हैं। ओ वाह, मुझे काफ़ी खिलौने आज मिल चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा बुक्स फुल हो चुका है।